कुछ रातें ऐसी होती हैं जो कभी खत्म नहीं होना चाहती। वो अंधेरे की स्याही से लिखी जाती हैं और खून के निशानों पर खत्म होती हैं। मध्य प्रदेश के घने जंगलों के बीच भूमका रेलवे क्रॉसिंग एक ऐसी ही जगह है। यहाँ दिन में भी सूरज की रोशनी डरते डरते ज़मीन छूती है और रात को यहाँ हवा नहीं चलती, बल्कि पुरानी यादें और चीखें टहलने निकलती हैं। रेलवे ट्रैक सिर्फ लोहे का नहीं होता, कभी कभी ये दो दुनियाओं के बीच की लकीर बन जाता है और आज की अमावस की रात उस लकीर को मिटाने वाली है। काका, 11:15 बज रहे हैं। मुझे तो लगा था रेलवे की नौकरी में बड़ी हलचल होती है, पर यहाँ तो ऐसा लग रहा है जैसे हम दुनिया के आखिरी छोर पर बैठे हैं। न कोई फोन का नेटवर्क, न कोई इंसान। हलचल देखने का इतना शौक है तो शहर के स्टेशन पर ड्यूटी मांगनी थी बेटा। जंगल में हलचल का मतलब अक्सर मुसीबत होता है। यहाँ सन्नाटा ही दोस्त है। वैसे काका, जब मेरी पोस्टिंग यहाँ हो रही थी तो स्टेशन मास्टर साहब ने मुझे अजीब नजरों से देखा था। कह रहे थे, नया खून है, देखो कब तक टिकता है। ऐसा क्यों कहा उन्होंने? क्योंकि इस कैबिन का इतिहास खून से लिखा गया है रमेश। 1998 की वो रात मुझे आज भी याद है। कालका मेल इसी ट्रैक से गुजर रही थी। सिग्नल फेल हो गया था। ड्राइवर को लगा लाइन साफ है, लेकिन आगे पटरी टूटी हुई थी। फिर क्या, ट्रेन पूरी रफ्तार में थी। जब वो पटरी से उतरी तो लोहे के चीखने की आवाज इतनी तेज थी कि लगा आसमान फट गया हो। डिब्बे एक दूसरे पर चढ़ गए थे। सैकड़ों लोग, बच्चे, औरतें, बुजुर्ग, सब इसी कीचड़ में दब गए। उस रात जो चीखें इस जंगल में गूंजी थीं, वो कभी बाहर नहीं गई। वो आज भी यहीं हैं, हवा में, पेड़ों पर और कभी कभी इस कैबिन के दरवाजे पर। काका, आप भी ना, नई नई नौकरी है, डराओ तो मत। वो एक्सीडेंट था, कोई भूत प्रेत थोड़े ही हैं। भूत नहीं बेटा, छलावा है। वो अतृप्त आत्माएं हैं जो आज भी सफर पूरा करना चाहती हैं। उन्हें जिस्म चाहिए, उन्हें आवाज चाहिए। तभी एक जोरदार धमाका होता है, कड़ कड़ धड़ाम। बिजली कैबिन के पास किसी पेड़ पर गिरती है। कैबिन की बत्ती बुझ जाती है। सिर्फ लाल रंग की इमरजेंसी लाइट जलती है। अरे यार, लाइट भी गई। काका, ये लाल बत्ती तो और डरा रही है। अंधेरे में टेबल पर रखा वॉकी टॉकी अचानक चर चर करने लगता है। सिग्नल दो, गाड़ी आ रही है। शुक्र है स्टेशन मास्टर तिवारी जी का मैसेज है। कम से कम कोई तो जिंदा है। मैं जवाब देता हूं। खबरदार जो उसे हाथ लगाया। काका साहब लाइन पर हैं, जवाब नहीं दिया तो सस्पेंड हो जाऊंगा। तू सस्पेंड होगा तो घर जाएगा, पर अगर जवाब दिया तो कभी घर नहीं जाएगा। ध्यान से सुन उस आवाज को। हरिया, ओ हरिया, पहचान नहीं रहे हो? 2 साल हो गए। बहुत ठंड है भाई, चाय नहीं पिलाओगे? दरवाजा खोलो। काका, ये तो आपका नाम ले रहा है। और चाय, इसे कैसे पता हम चाय पी रहे हैं? तिवारी जी को मरे हुए 2 साल हो गए रमेश। कोरोना ले गया था उन्हें। ये वो छलावा है। ये हमारी बातें सुन रहा था। इसने तिवारी जी की आवाज चुरा ली है। अब ये अंदर आने का बहाना ढूंढ रहा है। अचानक केबिन के अंदर एक अलार्म बजता है। ट्रिंग ट्रिंग। पैनल पर सिग्नल की लाइट ग्रीन से रेड हो जाती है।
अरे सिग्नल डाउन हो गया। तूफान मेल आने वाली है। अगर सिग्नल लाल रहा तो ड्राइवर इमरजेंसी ब्रेक मारेगा और इस बारिश में गाड़ी पटरी से उतर सकती है। हरिया काका उठने लगते हैं, लेकिन उनके घुटने में दर्द होता है और वो कराह कर बैठ जाते हैं। तो क्या करें काका, वॉकी टॉकी तो काम नहीं कर रहा। लीवर जाम हो गया है, बाहर जाकर मैनुअली ठीक करना पड़ेगा। मैं जाता हूँ। नहीं काका, आप रहने दो, मैं जाता हूँ। बस 50 मीटर की तो बात है। सुन बेटा, पटरी के अलावा कहीं मत देखना। कोई आवाज आए, कोई बुलाए, पीछे मत मुड़ना। जंगल में नजरें धोखा देती हैं। बहादुरी और बेवकूफी में एक बहुत बारीक लकीर होती है। रमेश ने वो लकीर पार कर दी थी। वो सोच रहा था कि वो एक मशीन ठीक करने जा रहा है, लेकिन जंगल जानता था कि आज रात शिकार मशीन का नहीं, इंसान का होगा। बाहर घुप अंधेरा है, बारिश की तेज बूंदें गिर रही हैं, कोई आगे बढ़ रही है। कुछ नहीं है, बस हवा है रमेश, बस हवा है। जल्दी से लीवर ठीक कर और अंदर भाग। रमेश लीवर के पास पहुंचता है। वो लीवर खींचने की कोशिश करता है, वो जाम है। तभी जंगल की झाड़ियों से एक रोने की आवाज आती है। बेटा, मेरी मदद करो, मेरा पैर फंस गया है। रमेश रुक जाता है। वो जंगल की तरफ घूमता है। पेड़ों के बीच एक लाल साड़ी का पल्लू हवा में उड़ता हुआ दिखता है। मुन्ना, मैं हूँ, रास्ता भटक गई हूँ, बहुत ठंड लग रही है। अब रमेश की मां की आवाज में बदल जाती है। रमेश की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो पटरी छोड़कर जंगल की तरफ 2 कदम बढ़ाता है। छलावा, ये शिकार करने का सबसे पुराना तरीका है। वो आपकी कमजोरी को हथियार बनाता है। जो चीज आपको सबसे ज्यादा प्यारी है, वही आपकी मौत बन जाती है। रमेश जंगल की तरफ बढ़ रहा है। तभी अचानक बिजली कड़कती है। बिजली की रोशनी में रमेश देखता है कि लीवर के पास पटरी पर कोई खड़ा है। ये क्या है? वो मैं हूं। तो मैं कौन हूं? खुद रमेश है। दूसरा रमेश लीवर पकड़कर खड़ा है और मुस्कुरा रहा है। तू देर से आया मुन्ना, मैंने तेरी जगह ले ली। अब तू जंगल है और मैं रमेश। नकली रमेश का चेहरा अचानक भयानक हो जाता है। उसकी आंखें पूरी काली हो जाती हैं और मुंह अमानवीय रूप से बड़ा खुल जाता है। वो रमेश की तरफ दौड़ता है, इंसानों की तरह नहीं, बल्कि किसी जानवर की तरह। नहीं काका! रमेश वापस कैबिन की तरफ भागता है। कैमरा उसके पीछे से भारी कदमों की आवाज आ रही है। थप थप थप। काका, दरवाजा खोलो, वो मेरे पीछे है। काका जल्दी! रमेश कैबिन के दरवाजे पर पहुंचता है और जोर जोर से पीटता है। अंदर से हरिया काका दरवाजा खोलते हैं। रमेश अंदर गिरता है। काका तुरंत दरवाजा बंद करते हैं और सांकल चढ़ा देते हैं। रमेश बुरी तरह हांफ रहा है। क्या हुआ? तूने उसे देखा? काका, वो मैं था। वो बिल्कुल मेरे जैसा था। वो मुझे मारने आ रहा है। कभी कभी सन्नाटा शोर से ज्यादा खतरनाक होता है, क्योंकि सन्नाटा ये बताता है कि तूफान दरवाजे पर दस्तक नहीं देगा, वो बस अंदर आएगा। रमेश राहत की सांस लेता है और पानी पीने के लिए झुकता है। तभी उसकी नजर काका के पैरों पर पड़ती है। काका, आपके पैर! काका के पैर उल्टे हैं। काका का चेहरा अब बदल चुका है। वो काका नहीं है, वो वही शैतान है जिसने काका का रूप ले लिया था। मैंने कहा था ना रमेश, जंगल में नजरें धोखा देती हैं। असली काका तो कब के मर चुके। रमेश का गला पकड़ लेता है।
रमेश की घुटी हुई चीख सुनाई देती है। बारिश रुक चुकी है। चिड़ियों की चहचहाहट, ट्रेन तूफान मेल शांति से गुजर रही है। रमेश बैठा है। वो बिल्कुल ठीक दिख रहा है। उसके हाथ में चाय है। हाँ माँ, रात बहुत डरावनी थी। सिग्नल खराब हो गया था, लेकिन काका ने और मैंने सब ठीक कर दिया। अब मैं घर आ रहा हूं। काका ने कहा कि मुझे यह नौकरी छोड़ देनी चाहिए। रमेश घर जा रहा है, या शायद वो चीज घर जा रही है जिसने रमेश का चेहरा पहन लिया है। जंगल में उसी कैबिन के अंदर जाता है। कैबिन पूरा टूटा फूटा है। मकड़ी के जाले लगे हैं। ऐसा लगता है यहां सालों से कोई नहीं आया। जमीन पर एक पुराना जंग लगा हुआ कंकाल पड़ा है जिसने रेलवे की वर्दी पहनी है, और उसके पास रमेश की लाश पड़ी है जिसकी आंखें खुली हैं और चेहरे पर खौफ है। रमेश का फोन जो लाश के पास पड़ा है बजता है। स्क्रीन पर लिखा है मां कॉलिंग। भूमिका, जंगल से कोई कभी वापस नहीं जाता। जो वापस जाता है वो कोई और होता है।